मतलब माइक चेक ओहो माइक चेक हम कर ही रहे थे और वेरी सैड। What's up guys, welcome back to the channel। एंड भाई थोड़ा सा लाउड हो गया था बट देन आप लोग भाई के एक्साइटमेंट समझ सकते हो। इतने महीनों बाद ऐसे मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ, वो भी इस सेटअप से। मतलब मैं तो तरस गया था यार ऐसे बात करने के लिए। कोशिश मैंने पूरी करी थी कि जब एक्सीडेंट के बाद मैं रेगुलर रहूँ, एंड एक हद तक मैं रेगुलर रहा। लास्ट में थोड़ा सा लंबा ब्रेक हो गया था बट देन कहते हैं ना, देर आए दुरुस्त आए। आई होप व्यूइंग एंगल ठीक होगा बिकॉज हेलमेट सेटअप चेंज है और मुझे टेस्ट करने का टाइम नहीं मिला था। बता देना भाई और लाइक भी कर देना अगर अच्छा लगे। तो ये अपनी टोली आते हुए ओए होए ये देखो भाई, ड्यूक पे भी लोग व्हीलियां मार रहे हैं। लव यू बड़े दिनों बाद। तो भाई ये पूरी गैंग आ गई है। तो ये आज हमारी राइड की गैंग है। बहुत अच्छा लग रहा है इतने टाइम बाद राइड करके। तो ये हम पहुंच चुके हैं साइबर हब एंड आज तो बात करने ही वाले हैं, मतलब रुकने तो हम वाले ही नहीं बिकॉज इतने टाइम बाद कैमरा के आगे कैमरा के पीछे आए आपसे बात करने के लिए। और भाई ये है जिक्सर, इसमें पहले लगा हुआ था ब्रॉक्स का फुल परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट। एग्जैक्ट मॉडल मुझे नहीं पता बट देन अब उन्होंने लगवा लिया रेस फिट विच इज भाई एक्सट्रीमली लाउड। मतलब मैं बता नहीं सकता कितना लाउड होता है। भाई ये इस बाइक के बारे में मुझे बताना बिकॉज आई थिंक दिस वन ऑफ द लाउडेस्ट सुजुकी दैट आई हैव सीन। वो देखो लाउड एंड डेंजरस सुजुकी आई हैव सीन। तो इसी के साथ हम पहुंच चुके हैं GFR की स्टार्टिंग में विच इज द गुड़गांव फरीदाबाद रोड। एंड ये रोड बहुत खराब है, टर्न्स भी हैं, स्पीड ब्रेकर्स भी है। तो आई थिंक अगर आप लोग कभी आते हो यू शुड बी वेरी केयरफुल ऑन दिस रोड। एंड सामने सूरज देवता की कृपा हो रही है एंड जो ठंड थी वो कम हो गई है। ये हमारे तुषार भैया, जिनको नहीं पता, जिन्होंने मेरे शिमला ब्लॉग देखे उसमें एक CB1000 थी जो एक पहिए में पूरे रास्ते करके आई थी, वो यही भैया थे। इन्होंने अब CB1000 बेच दिया है, अपनी नेक्स्ट बाइक के लिए तैयारी कर रहे हैं। तो होपफुली हमें भी पता चल जाएगा और आप लोगों को भी दिखा देंगे जौन सी इनकी नेक्स्ट बाइक होगी। वो देखो है उसा, तो ये एक पहिए पे ही चलती है अब। आज भाई बहुत टाइम बाद हम लोग साथ राइड कर रहे हैं एंड मैंने सुना है, यही सुना था मैंने कि भाई साहब आजकल इनकी भी भूसा एक पहिए पे चलती है। अच्छा लगता है यार ऐसे सुबह सुबह राइड करना। बाय द वे जिन लोगों को नहीं पता, ये आज है मंडे, तो मंडे पे रश होने के चांसेस है बट सिंस आज महाशिवरात्रि है तो ट्रैफिक फिर भी कम होगा। नहीं तो भाई इतनी बाइक चलाने को इस रूट पे नहीं मिल सकती। ओहो एग्जॉस्ट चेंज हो गया, बंदा भी चेंज हो गया। ये क्या हो गया? मैंने कहा मैं अभी वीडियो में बोल रहा था एसी लगे और एग्जॉस्ट कौन सा लग गया। तो भाई द वेदर इज ब्यूटीफुल, ट्रैफिक थोड़ा सा हो गया है। ओहो भाई साहब 14R पे व्हीली, मतलब एक से एक खिलाड़ी बैठे हैं सारे यहाँ पे। वो देखो तेरी बाइक हो मेरी बाइक हो, व्हीली तो उठनी है। तो बात करते ही करते हम पहुंच चुके हैं हनुमान जी की मूर्ति पे। जय भगवान जी, थैंक यू फॉर ऑल द सक्सेस, लव, हैप्पीनेस। तो भाई ये देखो कलाकारी देखो, एक मिनट भाई साहब क्या ले रहा है फोटो, किसकी ले रहा है? ये देखने के लिए मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। तो
अप गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। एंड बाल थोड़े खराब हो गए। क्यों भाई? सब्सक्राइब करा इन्होंने, सब्सक्राइब करा इसलिए फॉलो कर। बंदा बहुत तगड़ा फ्रॉड है, इससे बच के रहना। भाई बाल थोड़े खराब हो रहे, रुको कैप पहन लेते हैं। क्या बता देना कैप पहना करे या नहीं पहना करे कमेंट्स में। व्हाट्स अप गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। यार टोपी लगा लिया? हाँ, तुम भी टोपा लगा के ही करते हो। एक बाल दिखाओ अपने। तो भाई अभी हम आए हैं हनुमान मूर्ति पे। ये मतलब व्लॉग तो आज कोई करने ही नहीं दे रहा। आज इतने कम लोग आए फिर भी शांति नहीं है। बोल ले, वो देखो मुंह छुपा रहा है। ये पत्ता चुन रहे हैं, पत्थर चुन रहे हैं। हेलो। तो भाई बहुत अच्छा लगता है यार ऐसे राइड करना। और अगर सुपर बाइक्स नहीं भी है तो यू कैन राइड। ये सारा ना शिगर कर रहा है, छोड़ो हम बात करते हैं। तो भाई मैं एक चीज़ तो मैं ये बता रहा था कि अगर सुपर बाइक्स ना भी हो तो भाई यू कैन हेड आउट विद वॉट एवर टू व्हीलर्स यू हैव। इट्स अ फन एक्सपीरियंस और काफ़ी स्ट्रेस फ्री और अच्छा लगता है। भाई अब हम जा रहे हैं वापस कुछ खाने पीने। इतनी अच्छी राइड के बाद यार भूख तो लगती है। एंड अच्छा ब्रेकफास्ट मिल जाए और क्या चाहिए। खाना मिलना चाहिए, ट्रैफिक नहीं मिलना चाहिए। ये दो सिंपल फंडे हैं बाइक चलाने के ऑन अ ब्यूटीफुल छुट्टी का दिन। तो गाइस ये हम पहुंच चुके हैं थ्रॉटल शॉटल। एंड यहाँ हमारी बूसास लग रही हैं। I will see you from the camera now. अरे मैं पीछे आ जाएगा। ओए तो भाई नो पीछे नाम आ रहा है। हम पहुंच चुके हैं थ्रॉटल शॉटल। तो ये एक कैफ़े है गुड़गांव फरीदाबाद रोड पे। एंड जनरली जो लोग संडे को इस रूट पे राइड करते हैं वो मोस्टली यहीं पे आके ब्रेकफास्ट करते हैं। अब खाना पता नहीं कैसा है, बिकॉज मैं एक बार आ चुका हूँ बट इतना कुछ याद नहीं है। तो आप लोगों को आज खाने का भी एक थोड़ा सा आइडिया हम दे देंगे कैसा है यहाँ पे। बट ट्रैफिक बहुत है भाई। अच्छा करा हमने थोड़ी जल्दी राइड कर ली। छुट्टी होने के बावजूद इतना बिजी रूट, कोई फ़ायदा नहीं है राइड करने का, स्पेशली सुपर बाइक्स। क्या हो गया भाई? अरे ऊपर चढ़ा। आज रोहन अपना बेटा ले गया है। तो भाई जिस बाइक की मैं बात कर रहा था और आप लोगों को दिखा रहा था कि जो शशांक भैया है, जो आप व्हीली मारते हुए जनरली हायाबुसा को देख चुके हो, तो वो उनकी है। बाकी मिलवाता हूँ। बट जो मेन मुद्दे की बात यह है कि इनने लगवाए नए एग्जॉस्ट विच इज़ SC प्रोजेक्ट। एंड भाई मैं बता रहा हूँ बूसाज में आई थिंक इट इज़ वन ऑफ द लाउडेस्ट। तो आपको अब मिलवाते हैं। हाँ जी क्या हाल चाल। अब जो लोग व्लॉग पे इनको नहीं इंट्रोड्यूस मैं कर पाया, आज कर देता हूँ। ये शशांक, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, लिंक विल बी इन द डिस्क्रिप्शन। मेरा भी होगा डिस्क्रिप्शन में, फॉलो कर लेना। अब बताओ हाँ जी, कौन से लगे? पहले मेरे पास थे टू ब्रदर्स। हाँ, So, तो बहुत मतलब which is a very basic exhaust. So ग्रुप में देखा भैया SC प्रोजेक्ट तो बात की बात है, लेकिन ब्रॉक्स लगे हुए हैं, उसके बाद रेस फिट लगा हुआ है। अगर चलो थोड़ा सा कंपटीशन हम भी दे दें। बट मुझे ये ऐसा क्यों लग रहा है आउट ऑफ द लॉट सबसे लाउडेस्ट है? पता नहीं, क्योंकि मतलब अपने मुंह से तारीफ नहीं कर रहे। नहीं, अगर मैं बोलूँ SC प्रोजेक्ट और अगर रेस फिट कंपेयर होते हैं, रेस फिट इज लाउडर। इट हैज रेट का फर्क भी है रेस फिट और SC में। वो 1.5 का है, ये कुछ 1 का है। तो भाई रेट का फर्क आता है, बट रेस फिट वो है ना। रेस फिट वो है। इफ़ यू लिसन टू दैट, उसमें मतलब है दैट्स ऑल्सो वेरी लाउड। बट मतलब कंपैरिजन कर लेते हैं, सुना देते हैं आपको, आवाज़ सुना देते हैं, ऑन करते हैं। बहुत लाउड। अब रेस फिट सुनाता हूँ आप लोगों को। वो है ये भाई देखो रेस फिट का साइन भाई इक्वल कंपटीशन है दोनों बाइकों में, दोनों ही बहुत लाउड है। आई थिंक आउट ऑफ द लॉट SC प्रोजेक्ट और रेस फिट बहुत ज़्यादा। तो भाई अपना ब्रेकफास्ट हो गया ख़त्म। एंड ब्रेकफास्ट वाज नाइस, वेरी नाइस नहीं कह सकते, बट देन आई थिंक वैल्यू फॉर मनी था। बस मतलब मैं क्या आप कोई नहीं बोलेगा, कोई नहीं बोलेगा। टिल देन टेक केयर, सी यू, बाय बाय। सब्सक्राइब कर लेना। भक्के
उसके बिना कोई भग के बोले बिना कोई सब्सक्राइब करना ही नहीं वाला, तो भाई प्लीज सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन भी दबा देना, और हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, लिंक विल बी इन द डिस्क्रिप्शन। भाई जानता है एंड हाँ, इनका भी लिंक विल बी इन द डिस्क्रिप्शन। और 2 लोगों को फॉलो करना, शशांक भैया और आलम भैया को। और इनसे भाई देखो, अब ये प्यार से बोल रहे हैं, डरा के भी बोल सकते हैं, समझ गए भाई, फॉलो कर लेना। तो भाई सारे लोग निकल गए थे क्योंकि उनको जाना है दूर और हमें जाना है कुछ थोड़ी ही दूर, क्योंकि हम गुड़गांव में ऑलरेडी हैं। तो भाई जिन लोगों को नहीं पता, हम रहते हैं गुड़गांव में। तो जो भी कहो यार, अभी कुछ लोगों ने मेरी बाइक भी चलाई थी, तो द फीडबैक दैट इज़ कम इज़ वेरी नाइस। इस बात से एक और बात याद आ गई, सिंस आप में से काफ़ी लोग बोल रहे थे कि भाई इस बाइक में आवाज़ उतनी नहीं है, तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इसमें जो BS4 कंप्लायंस है उसके अकॉर्डिंग कैटलैक कन्वर्टर लगता है बाइकों में। तो अगर हम स्लिप ऑन लगवाते हैं उससे आवाज़ इतनी ग्राउल और लाउड नहीं आने वाली, बट इट विल बी बेसी येट इफेक्टिव। तो लॉन्ग डिस्टेंस में क्या होता है, वो साउंड आपको इरिटेट नहीं करे एक पॉइंट ऑफ टाइम के बाद, बिकॉज हम चाहते हैं कि अगर हम लॉन्ग डिस्टेंस कर रहे हैं तो शांति से करें, पीस ऑफ माइंड से करें और इन्जॉय करें। तो उसके लिए आई थिंक मेरा पर्सनल ये मानना है कि इतनी साउंड इज़ मोर देन इनफ। एंड भाई जो भी है, प्लीज़ राइड सेफ, एक्सपीरियंस लो, गेट यूज टू योर बाइक एंड देन डू वट एवर यू वॉन्ट, बट इन कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज भाई जान है तो जहान है। एंड रोड्स का कुछ नहीं पता होता यार। चलो आप एक रूट पे बहुत बार आए होंगे, बट कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो आपके कंट्रोल में नहीं होती, जैसे तो यहाँ से कोई बकरी आ गई, गाड़ी आ गई, तो इसलिए जितना केयरफुल होके चल सकते हो उतना केयरफुल होके चलो। लेट्स डू वट एवर यू वांट टू डू माय लवली फ्रेंड्स। हमारी बाइक चल चुकी है 5006 किलोमीटर, तो 5000 मार्क हम क्रॉस कर चुके हैं, विच इज़ खुशी होती है यार। चलो यार एक 0 to 60 करके देखते हैं। चलो उसको हम किसी और वीडियो के लिए छोड़ते हैं, कंटेंट ऐसे ख़त्म नहीं होना चाहिए मेरे दोस्तों। तो भाई इसी के साथ करते हैं आज का व्लॉग एंड। मतलब आज तो हद ही हो गई है, हमने सुबह वीडियो शूट करी और अभी 1 बज रहा है, 1:30 बज रहा है, वीडियो लाइव हो जाएगी। तो थैंक यू अगर आपने वीडियो लाइक कर दी है। तो आई होप यू गाइस लाइक द वीडियो, एंड इफ यू डिड डोंट फॉरगेट टू गिव दिस वीडियो बिग थम्स अप एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू द चैनल, प्रेस द बेल नोटिफिकेशन ऑन। उससे तुम्हें पता चलेगा नेक्स्ट व्लॉग गोज लाइव। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो जो बहुत जल्द आ जाएगी।